हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन भट्टा जौनपुर। आज हम लोग काली बाइक्रोम 30 या 200 काली बाइक्रोम निकम बाइक्रोमेट ऑफ पोटास के बारे में डॉक्टर विलियम बोरिक के होम्योपैथिक मटेरिया मिटका के सिम्टम के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। आमाशय अतड़ियों और हवा की नालियों की श्लैष्मिक झिल्लियों से इस औषधि का विशेष आकर्षण हड्डियों, तांत्रिक तंतुओं, गुर्दों, हृदय और जिगर पर भी इसका असर है। प्रारंभिक वृक्क प्रदाह, जबकि गुर्दे अपना स्वाभाविक कार्य छोड़ बैठे हों। अनीमिया, रक्त अल्पता और ज्वरहीनता इस औषधि की विशेषताएं हैं। साधारण दुर्बलता जो लकवे के समीप पहुंच चुकी है। इस औषधि विशेषतः उन व्यक्तियों के लिए हितकर है जिनके शरीर पर मांस अधिक हो, मोटे शरीर वाले और गौर वर्ण, और जिन्हें बार बार नज़ला जुकाम होता है या जहां आतशक और या कंठमाला का इतिहास विद्यमान है। लक्षण सुबह बढ़ते हैं। दर्द बड़ी जल्दी अपनी जगह बदल देते हैं। गठिया बात और पकासे के लक्षण अदल बदल कर आते हैं। यह औषधि रोगों के पहले दर्जे की अपेक्षा दूसरे दर्जे में अधिक अच्छा कार्य करती है। गलकोष हलक के पहले दर्जे की अपेक्षा दूसरे दर्जे में अधिक अच्छा कार्य करती है। गलकोष हलक कंठनली, हवा की नाली और नाक की श्लैष्मिक झिल्लियों का पुराना प्रदाह। यह औषधि कड़ा रस्सी की तरह लंबा, खींचने वाला और गाढ़ा छेददार स्राव पैदा करती। नाक के बांसे में छेद हो जाते हैं। दुर्बलतावश आया पुराना नज़ला। घूमड़ जो नाक, जरायु या मूत्राशय में बनते हैं। हृदय और पकाशय का फैल जाना। सिर दर्द, हेडेक, सिर में चक्कर आए, इसके साथ मिचली या उल्टी, खड़ा होने पर आए, भौं के ऊपर दर्द। यह दर्द आने से पहले निगाह धुंधली पड़ जाए। भ्रुकुटी में दर्द और जैसे यह जगह भरी हुई आधा शीशी जो थोड़ी थोड़ी जगह में हो, या नज़ला दब जाने से। अगले भाग का दर्द प्रायः एक आँख पर। हड्डियाँ और खाद दर्दीली मालूम हो। आँख या चक्षु गोलक के ऊपरी भाग में स्नायुशूल कपोटे जले फूले हुए और सोंतयुक्त रस्सी जैसा लंबा खींचने वाला पीला स्राव। कनीनिका का घाव, दर्द न हो या चमक लगे। बेसिमेट नामी झिल्ली का प्रदाह, इसके साथ आँख घाव, आँख का नरम सा छोप। कूप खांसी के साथ सफ़ेद पर्दे का प्रदाह। कुकरे और कनीनिका की सूखी उपतारे का प्रदाह। कनीनिका की भीतरी तह पर महीन महीन बिंदुओं जैसे निशान पड़े। साधारण दर्द का घाव या प्रदाह। कोनियम मैकुलेटम इसके विपरीत काम करता है। 200 या 1000 नंबर या 10,000 नंबर। कान या ईयर, सूजा हुआ कान, दर्द के साथ गाढ़ा पीला तरदार दुर्गंधित स्राव।
बाएं कान में तेज चिलकन, नाक या नोज। बच्चों, विशेषतः मोटे और फूले हुए शरीर वाले बच्चों की नाक बंद हो जाए। नाक की जड़ में दबाव और दर्द, जैसे भाला गड़ा। बासा बासा घायल, गोल गोल घाव। दुर्गंध आए, नाक से गाढ़ा रेशदार और हरा सा पीला स्राव गिरे। नाक से कफ के कड़े लचकदार गोले गिरे। अस्तर कच्चा, प्रदाह पेशानी के गढ़ों तक पहुंच जाए। इसके साथ नाक की जड़ में कष्ट और भरे होने का अनुभूति। नज़ला जो गले हलक में टपके। हाइड्रास्टिस 30 या 200 देने से लाभ होता है। सूंघने की शक्ति घट जाए। बार बार गला साफ करें। नाक की राह सांस न ले सके। सूखापन, जुकाम और नाक बंद। जोर जोर की छींक आए। नाक से पानी सा पतला स्राव अधिक मात्रा में गिरे। अगले गढ़ों का पुराना प्रदाह और जैसे नाक बंद। चेहरा या फेस सुर्ख, चेहरा चकत्तेदार लाल मुहासे। जुगलेंस 30 या 200। आर्स कैलोफाइलम 30 या 200। आर्सेनिक अल्बा 200 देने से लाभ होता है। हड्डियां कोमल, खासकर आँखों के। हड्डियां कोमल, खासकर आँखों के घेरों के नीचे की। मुंह या माउथ सूखा, लेसदार, गाढ़ा, लार आए। जबान पर लकीरें पड़ी हुई, लाल, चमकदार, साफ, चिकनी, सूखी और इसके साथ पेचिश, चौड़ी दांतों के निशान। मैल की मोटी तह, ऐसा प्रतीत हो जैसे जीभ पर बाल रखा हो। गला या थ्रोट, मुंह में भीतरी भाग में गले के पास लाली और सूजन। सूखा हुआ, खुरखुरा कर्णमूल, ग्रंथियां सूजी हुई। काग ढीला, शोथमयी थैली, ऐसा थुलथुला। तालु मूल और कोमल भाग पर रोगमयी दूषित झिल्लियां जमी हुई। जलन, पेट तक उतरे। सफ़ेद चर्बीली चकत्ते, रोहिणी रोग, साथ में घोर शिथिलता और कोमल नाड़ी की गति। मुंह और गले से चिमड़ा रेशेदार स्राव। धन्यवाद दोस्तों।